पहाड़ी के ऊपर एक कबूतर ने अपना घोंसला बनाया था। वहां से नज़ारा सुंदर दिखता था, लेकिन खतरा बहुत था। कुछ दिनों में कबूतर ने कई छोटे अंडे दिए और कुछ समय बाद अंडों से प्यारे प्यारे 4 चूज निकले। कबूतर अपने बच्चों को बहुत अधिक दुलार करता था। एक दिन कबूतर अपने बच्चों के लिए दाना लाने निकला, लेकिन बदकिस्मती से तभी 4 चूजे में से एक चूज घोंसले से नीचे गिर जाता है। अब जब कबूतर वापस आती है तो देखती है एक बच्चा कम है। फिर चूजे अपनी माँ को सारी बात बताते हैं। कबूतर अपने बच्चे को हर जगह खोजती है, लेकिन कुछ भी पता नहीं चलता है। फिर कबूतर बहुत रोने लगती है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।